एक गांव में एक आलसी कुत्ता रहता था जो हमेशा सोता रहता था और दूसरों से भोजन मांगता था। दूसरी ओर बिल्ली मेहनती थी और अपने लिए भोजन खुद तलाशती थी। एक दिन कुत्ते ने बिल्ली से कहा, मुझे बहुत भूख लगी है, लेकिन मैं शिकार नहीं कर सकता। अगर तुम मेरे लिए खाना ले आओ तो मैं तुम्हारा दोस्त बन जाऊंगा। बिल्ली समझ गई कि कुत्ता सिर्फ बहाने बना रहा है। उसने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारी